दिव्य, चलो देखते हैं यहाँ पे क्या हो रहा। ओ माय गॉड, ये क्या। ओ हो, इतनी सारी गाड़ियां इस रोड पे कहाँ जा रही हैं। ये देखो बच्चों, ये सब कहाँ जा रही। ओ माय गॉड, इतनी सारी गाड़ियां। ओ हो। और इधर देखो यहाँ पे क्या है। ओहो, ये तो डॉगी बैठा है एक, और यहाँ पानी भरा हुआ है। और ये क्या, एक जेसीबी यहाँ क्या कर रही। ओ माय गॉड, ओहो हो। और ये जेसीबी यहाँ पे क्या कर रही है। ओहो, ये तो जा रही है गाड़ियों को गिराने। नहीं नहीं, ओ नो, ये तो धक्का मार रही है गाड़ी को। नहीं नहीं, नो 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 नो, प्लीज डोंट डू। नहीं, हमें मत गिराओ। ओहो, ये जेसीबी तो मान ही नहीं रही। देखो, इसने इस गाड़ी को पलट दिया। ओहो हो, मैं आज इस गाड़ी को पलट। अरे जेसीबी, तुम्हें क्या हो गया है। मत पलटो मत पलटो। ओ नो, इसने इस गाड़ी को पलट दिया। ओ माय गॉड, अब ये बस की तरफ बढ़ रही है। अरे जेसीबी, बस को मत पलटो मत पलटो मत पलटो। अरे उसके अंदर बच्चे बैठे हैं छोटे छोटे, उन्हें चोट लग जाएगा। मत करो जेसीबी, मत करो। ओ नो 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 नो, इसने इस बस को पलट दिया। ओ माय गॉड, ओहो, ये देखो, इसने इस बस को पलट के रास्ता जाम कर दिया है। अब सब कैसे जाएंगे। जेसीबी, तुमने तो बस ही पलट दी, और ये क्या, तुमने एक गाड़ी पलट के इसके लिए भी रास्ता जाम कर दिया। ओहो, अब ये स्कूल वाला कैसे जाएगा, और ये बस आगे गाड़ी कैसे। ओ माय गॉड, इस जेसीबी ने तो काम ही बढ़ा दिया है पूरा। अब चलो, हमें बड़ी जेसीबी की मदद लेनी होगी। चलो, इस बड़ी जेसीबी को ले आते हैं इस रोड से। ओहो, देखो देखो, ये तो गिरती ही जा रही। चलो जेसीबी, इस गाड़ी की मदद करो, ये यहाँ से जाए। चलो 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 चलो, इस गाड़ी की लोडिंग करो इसमें। ओहो, चलो, ये गाड़ी तो बहुत ख़राब हो गई है। ओहो जेसीबी, तुम इसे कहाँ लेके। अरे मैं इसे पानी में डाल दूँगी। ओह नो, ये जेसीबी भी बात नहीं समझ रही है। नो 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 नो। ओहो देखो, इसने बस को भी उठा लिया। ओहो, कहाँ लेके जा रही हो। मैं इसे भी पानी में डाल के आती हूँ। ओह नो, ओ माय गॉड, ये देखो, मैंने रास्ता साफ कर दिया। अब हम सब जा सकते हैं। चलो चलते हैं। बूम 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 बूम। ओहो, ये देखो, मैं पहुंच गया। आहा, इसके पीछे मोटर बाइक भी लगी हुई है, ये भी जा रहा है दौड़ के। ये मैं भी चला मैं भी चला मैं भी चला। ओहो हो, ये देखो, और अब ये मोटर बाइक वाला बंदा भी जा रहा है घूमते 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 घूमते। ओहो, पहुंच गया। ओहो हो, मैं भी जाऊंगा मैं भी जाऊंगा मैं। ओहो, ये तो रोड ही खराब कर दे रहा है। ये देखो, ये गया पीछे। और ये क्या, ये टैंकर पीछे से क्यों आ रहा है, कहीं ये इन सबको उड़ा ना दे। ओ नो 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 नो, ये देखो, ये गिराया इसने मोटर बाइक को। ओहो, अब ये इसके पीछे पड़ गया। नो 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 नो, डिंग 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 डिंग, नो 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 नो। ओहो, ये इधर से शूट करने जा रहा है अब सबको। डुंग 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 डुंग। ये ओहो, ये क्या, लगता है भूकंप आ रहा है। ये देखो, रोड पूरी हिल रही है बच्चों, भूकंप आ रहा है। ओ माय गॉड, अर्थक्वेक आ गया। ओ नो, देखो, सब अपने आप गिर रहे हैं सब। ओहो, हम सब हिल क्यों रहे हैं इतना, लगता है भूकंप आ गया। ओ माय गॉड, ओहो, सब गिरे जा रहा है। ये देखो, ये गाड़ी उलट पुलट गई। ओ नो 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 नो, इसने इसको धक्का मार दिया। ओ माय गॉड, मैं बच गया हूँ। अरे अरे, मैं पीछे क्यों जा रहा। ओ ये देखो, रोड भूकंप की वजह से उठ गई। ओ माय गॉड, अब क्या होगा। लगता है मुझे ऐसे ही चढ़ के जाना पड़ेगा उस रोड के ऊपर। ओ नो, ये देखो, भूकंप की वजह से सब गिर गए हैं। ओ माय गॉड, चलो चलो जेसीबी, इन सब की मदद कर दो, रास्ता खाली करो, ये सब गिर गए हैं यहाँ पे। चलो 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 चलो, टैंकर तुम भी। ओहो, ये मोटर बाइक। ओहो हो, चलो इस रोड को सही करते हैं जिससे फिर से लोगों का आना जाना संभव हो सके। ओहो हो, ये देखो, रोड अच्छी हो गई। चलो यहाँ देखते हैं, ये बस अभी तक पानी में ही गिरी हुई है। ओह माय गॉड, इसे गिरा ही रहने देते हैं। और ये क्या, ये ट्रैक्टर कहाँ जा रहा है। ओहो, ये गाड़ी आई है हमारे पास लोडिंग करने के लिए। चलो इन सबको इसमें लोडिंग कर देते हैं। चलो, ये रास्ता जगह बनाओ, भूकंप की वजह से सब गिर पड़ गया है। चलो ये इधर आ जाओ गाड़ी। ये देखो, चलो सबको लोड कर दो इसमें।
बस को भी लोडिंग कर दो। ओह माय गॉड, इस मोटर बाइक की भी लोडिंग होनी चाहिए। ओहो हो, ये देखो इसकी भी लोडिंग। ओहो हो, और इसकी भी लोडिंग करो। सब भूकंप की वजह से गिर गए हैं। लोडिंग लोडिंग लोडिंग। अब हम जाएंगे इसे लेके। चलो, बूम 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 बूम। ओहो, इसने इस गाड़ी को धक्का मार दिया। चलो इसे लेके चलते हैं। बूम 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 बूम। ओहो, ये गाड़ी भी आगे वाला जा रहा है। ओहो, इसने तो इसको धक्का मार के उधर किनारे कर दिया। ओहो, अब इस जीप को रास्ते से हटाना पड़ेगा। चलो जीप रास्ते से हटो, हमारी गाड़ी को जाने दो। बूम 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 बूम। वाह, चलो तुम चलते जाओ चलते जाओ। ओह, ये जेसीबी को भी, ओह हमारा तो जेसीबी ही टूट गया। चलो हम इसे जोड़ के दिखाएंगे तुरंत। चलो बच्चों, 1 2 3 काउंट करो, थोड़ा इसे साइड करो। चलो इस जेसीबी को जोड़ते हैं। चलो 1 2 3 एंड वेट एंड बूम। ये देख, जेसीबी ने काम करना स्टार्ट कर दिया। हमारी जेसीबी बिल्कुल अच्छी हो गई। देखो कितने अच्छे से काम कर रही है। वाह, ये देखो, बूम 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 बूम। ओहो, हम तो अपनी गाड़ी को ले जा रहे थे। चलो जेसीबी किनारे हट जाओ तुम। अब हम इन सब गाड़ियों को यहीं पे पलट देते हैं। चलो सब हमारी गाड़ी की देखभाल करो। ओहो, ये देखो इतनी सारी गाड़ियाँ हम कलेक्ट करके ले आए हैं। वाह, चलो इसको पीछे भेज दो। चलो तुम उधर चली जाओ गाड़ी। ओहो, चलो जेसीबी एक एक को उठा के। ओहो, ये जेसीबी इसको कूच क्यों रहा है? नो नो, इस गाड़ी वाले को चोट लग जाएगी। नो नो, मैं सब गाड़ी को तोड़ फोड़ दूंगा। उसके बाद इन सबको मैं कबाड़ में बेच दूंगा। नहीं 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 नहीं। ये देखो, मैं ले आया एक गाड़ी को तोड़ फोड़ के। जाता हूँ मैं और गाड़ी को तोड़ता फूटता हूँ। ओहो, चलो इस गाड़ी को तोड़ता हूँ अब मैं। टिंग टिंग टिंग। नो नो नो, मुझे चोट लग जाएगी, मुझे छोड़ दो। नो नो नो। ओहो, मैंने इसे भी तोड़ फोड़ दिया। चलो अब इसे भी यहाँ कलेक्ट कर देता हूँ मैं। ओहो, ये देखो गिराई मैंने एक गाड़ी। ओहो, ये गाड़ी अभी भी सही है, लगता है सही से टूटी फूटी नहीं है। चलो इसे चला के देखते हैं। ये देखो अच्छी चल रही। वाह, बहुत प्यारे बहुत प्यारे। ओहो, देखो मैं बच गया। मैं भाग जाता हूँ जल्दी से। डिंग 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 डिंग, यहाँ आके छुप जाता हूँ मैं। वाह, मैं तो बच गया। चलो देखते हैं, और गाड़ियों को बचा लेता हूँ। मैं इस रोड से चलता हूँ, मिट्टी वाली सड़क से, और जल्दी जल्दी भाग जाऊँगा। ओह, ये देखो यहाँ 2 गाड़ियाँ क्या कर रही हैं। मैं भी यहीं छुप जाता हूँ। ये देखो मैं छुप गया। वाह, ओहो हो, ये जेसीबी जेसीबी तुम यहाँ क्या कर रही हो? तुम यहाँ चलो। ओहो, इसको यहाँ चलाता हूँ मैं, जिससे ये गिर जाए। ओ नो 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 नो, मुझे मत गिराओ। ओ हो, ये सब तो मान ही नहीं रहे हैं। चलो इन गाड़ियों की हेल्प करते हैं। चलो निकलो पानी से, साफ हो गई हो तुम सब। ये देखो, वाह, चलो चलो चलो, वाह, ये देखो कितनी प्यारी गाड़ी थी, साफ हो गई। चलो बच्चों, अब हम सब चलते हैं। बाय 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 बाय।